हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। मैं वर्षा पटेल मेरी यूट्यूब चैनल ट्रायो होलिस्टिक हीलिंग में आप सबका हार्दिक स्वागत करती हूं। आज हम बात करेंगे स्नोरिंग के बारे में, यानी कि खर्राटे। खर्राटे एक बहुत ही आम समस्या है जो आपकी नींद में खलेल डाल सकती है। कभी कभार या फिर हल्के खर्राटे आने बहुत ही चिंता का विषय नहीं है, लेकिन लगातार खर्राटे आने से कई बार ब्रेन स्ट्रोक या फिर दिल के दौरे पड़ने की समस्या हो सकती है। तो ये छोटी समस्या बड़ी समस्या का कारण ना बने, उसके लिए मैं आज आपके लिए स्नोरिंग का एक पॉइंट लेकर आई हूँ, जो सुजोग थेरापी के अंदर बहुत ही सटीक वे से बताया गया है। आइए चलो जानते हैं ये कौन सा पॉइंट है। स्नोरिंग की ट्रीटमेंट के लिए आप पेशेंट का दोनों हाथ में से कोई भी एक हाथ का थंब ले लें। थंब के ऊपर यहाँ पे मिडल में जो हमारे ये इंप्रेशन होती है, उसका जो मिडल होता है ना, यहाँ पे ये नोज का पॉइंट है, उसके ऊपर हमें एक्यूप्रेशर करना है। मेटल जिमी से ये मोटे भाग से इस तरह से एक्यूप्रेशर करना है। ये हमारे नोज का पॉइंट है। दोनों अंगूठे में से आप एक अंगूठा ले लो, उसके ऊपर आप इस तरह से आप एक्यूप्रेशर करो और उसके ऊपर हमें मटर का दाना इस तरह से लगाना है। उसका कट जो है वो ऊपर की तरफ रहेगा। जहाँ पे हमने एक्यूप्रेशर किया हुआ है उसके ऊपर ये मटर का दाना अप्लाई करना है और उसके ऊपर प्रेशर देना है और उसको ओवरनाइट के लिए छोड़ देना है। पेशेंट को पहले दिन से ही रिलीफ मिलेगा इससे। अगर आपको मेरा ये वीडियो इंफॉर्मेटिव लगा है तो मेरे चैनल ट्राई होलिस्टिक हीलिंग को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।